की हाल समाचार छै भैया। आइ हम वीडियो बना रहल छी गढ़शंकर रोड नवा शहर से पंजाब से वीडियो बना रहल छी। तो आप सब देखते रहो ऐसे हर रोज वीडियो हमारा चैनल पर सिंटू मंडल 40 सब्सक्राइब कर रखो हमर चैनल छी। अखनी 1 बज रहल छै, आधी छुट्टी हो गई, सबटा खाना पीना खेते ओकर बाद 2 बजे के बाद काम पर लगते। हमहूँ छी अभी छुट्टी में, 2 बजे ड्यूटी ऑन हो जेते, तब तक हम सोचलिए वीडियो बना ले छिए और हम अपन चैनल पर शेयर कर देवे। तो सब यूट्यूब पर वीडियो बनाबो शेयर करो, हर रोज वीडियो बना के भेजो यूट्यूब पर। यहाँ देखो टाइल लगे छे, बहुत बढ़िया टाइल लगल छे। वो जो बढ़िया छे वो टाइल के सीमेंट होले। देखो टाइल कत अलो सीधा। हमार नाम होले सिंटू कुमार मंडल। मोटर चला के स्विच होले, यही से बंद होते, यही से चालू हो जाते। मेन स्विच होले और वाटर लाइन समर्सिबल कंट्रोलर यूनिट समर्सिबल मोटर के लिए यही लगाया गया है बॉक्स समर्सिबल। और वहाँ से आगू जाकर हम जा रहा छे, अब सीढ़ी चढ़े छे दूसरी मंजिल पे। वहाँ टाइल लगे छे, वो देखेगा यही सब पर टाइल लगते सीढ़ी पर। ये अभी दीवार प्लास्टर नहीं होल छे। आ ये जे छे पाइप, यहाँ बिजली कनेक्शन होते। आ गए हमें दूसरा मंजिल पर। तो सब मैथिली भाषा में एखना देखो हमार वीडियो संधू टावर सामने। यहाँ देखो ये टाइल लग रहा है, सब लेबर मिस्त्री खाना खा रहा है। अब जाए हम सबसे ऊपर वाला मंजिल पर। ये वाला जाए का रास्ता सीढ़ी। ये जो तार है बहुत हैवी तार होले, 3 फेस तार छे एसी के लिए। कहने कि एसी बहुत ज़्यादा लगते हैं। बीम देखो कते मोटा है, पूरा हैवी से काम करल गल छे, मजबूती से। लेंटर प्लेट वाला छे, चुनाई छे 9 इंची छे। अभी हम देखेबा पूरा नवा शहर के सीन तोरा के अहिना वीडियो में बनल रहिए। तो सब यूट्यूब पर वीडियो रोज भेजा शेयर करो, बात पूरा करो। जब भी वीडियो देखो पूरा देखो। देखो चीनी मिल, अभी हम दिखा रहा छे नवा शहर के वीडियो। गढ़शंकर रोड नवा शहर संधू टावर के सामने। ये गली जा रहा है, सुखविंदर कार सीट कवर। यही ठा काम चले छे अभी। ये बाहर के प्लास्टर देखो रेस्ट कर रहा है, सो रहा है अंकल जी। जिते बढ़िया में छे बालू छे। जो पाइप छे प्रेंस कंपनी के छे, बहुत बढ़िया पाइप हो छे। प्रेंस मजबूत हो छे। 110x90 mm। हर रोज वीडियो देखे के लिए सिंटू मंडल 4092 चैनल को सब्सक्राइब करके रखो।
गिरन टायर सर्विस गढ़शंकर रोड नवाशहर, वहाँ मिले छे सबसे सस्ता दामों में टायर सब कंपनी के। तो सब आवे सके छो तो आ सके छो यहाँ टायर खरीदे, नया पुराना सब मिलता गिरन टायर सर्विस के दुकान में। मैथिली भाषा में ही खातिर हम वीडियो बनलिए कि तुम सब यूट्यूब पर वीडियो शेयर करो, बात पूरा करो, पैसा कमाबो, यूट्यूब पैसा दे छे। हर रोज़ ब्लॉग बनाना शुरू करो, शॉर्ट भी बनाओ और ब्लॉग भी बनाओ। जहाँ काम करे छे वहाँ करे वीडियो दिखाओ, ई करे छे वो करे छे फलना करे छे सब दिखाओ। आ देखो ये प्लास्टर करे लिए तो हम दिखलिए तोरा आर का प्लास्टर मसाला बनकर रेडी छे। लंच टाइम हो गए तो कि खाना खा के ब्लॉग बनाना शुरू कर लिए। तो सब वीडियो जब भी देख लो पूरा देख लो, और वीडियो अच्छा लगता तो वीडियो शेयर भी कर दियो, लाइक कर दियो, कमेंटो कर दियो। हमार घर वाला पूर्णिया बिहार, जिला पूर्णिया बिहार से। नाम पूरा होला सिंटू कुमार मंडल। यो देखो कत्ते बीम तकड़ा छे, अभी एक मंजिल और बनेते न ऊपर तो बन सके छे। कहना कि जो बीम छे बहुत हैवी दे गल छे, मजबूती से काम करल गल छे। यो बीम छे देखो कत्ते मजबूत छे और कत्ते चौड़ाई में छे। सरिया तो बहुत मोटा लागल छे में। प्लास्टर हो जते तो अगला वीडियो में हम तोरा आर के बता देबो प्लास्टर हुए छे या नहीं हुए छे। जब भी होते तो ऐसे बताते रहेगा, तो सब देखते रहियो वीडियो। जब भी देखो वीडियो तो पूरा देखो, तभी पता लगता इस चैनल पर की सब बोले छे और की सब बात करे छे और की सब दिखावे छे। जा रहा छे नीचे अब। एना हर रोज़ वीडियो देखे के लिए तो चैनल सब्सक्राइब करो। बड़ो भाई हो या छोटो भाई हो, बड़ो बहन हो छोटो बहन हो, सबके नमस्कार करे छियै, प्रणाम करे छियै। वीडियो अच्छा लगता है तो जरूर है शेयर करियो। देखो सीमेंट के बोरा, अंबुजा सीमेंट, अदानी यही लागल छे ई बिल्डिंग में। पूरा बिल्डिंग के सीन दिखाई छे अभी हम तरह। आ गए हम बाहर में। देखो आगू में छे ना संधू टावर। देखो ये पूरा बिल्डिंग ऐठा बगल में छे गिरन टायर सर्विस के दुकान। यहाँ मिलता है सस्ता दामों में टायर सभी कंपनी के। जब भी वीडियो बनबो 8 मिनट से ऊपर बनाबो, बाच बढ़िया मिलता, बाच टाइम जल्दी स्टॉक होता। बाच पूरा नहीं कर सके छे तब तक पैसा नहीं कमा सके छे कोई यूट्यूब से। मोटर चालू हो गए सबमर्सिबल, देखो पानी एते।